अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अवैस है और मैं लाहौर एनिमल हॉस्पिटल से इस टाइम आपसे मुखातिब हूँ। आजकल ये काफ़ी ज़्यादा इशू चल रहा है कि रिगार्डिंग किलिंग ऑफ द स्ट्रे एनिमल्स स्पेशली डॉग्स को। तो बीइंग द वेटरनरी डॉक्टर और ये हम इस चीज़ को कंडेम करते हैं, बल्कि बेस्ट सोल्यूशन ये है कि आपके पास जितने भी एनिमल्स हैं, ख़ास तौर के ऊपर डॉग्स एंड कैट्स जो स्ट्रे हैं, उनको आप फिक्स करवाएं। फिक्स का मतलब ये होता है कि उनको स्पे और न्यूटर करवाएं। एक ऑपरेशन होता है जिसमें ये एनिमल्स फर्दर ब्रीड नहीं कर सकते, और जब हम इसका ये ऑपरेशन करते हैं और विद इन 1 वीक रिकवरी के बाद हम उसी इलाके में इनको छोड़ देते हैं, तो ये रेस्ट ऑफ द लाइफ अपनी हेल्दी लाइफ वहाँ पे रहते हैं और दे बिकम नेचुरल प्रोटेक्टर्स ऑफ दैट टेरिटरी। उस इलाके को ये मैन गॉड करते हैं, स्पेशली डॉग्स, और ह्यूमंस को जो है वो अटैक नहीं करते, और हम इनकी वैक्सीनेशन भी कर देते हैं साथ साथ। तो पूरी दुनिया में जो है ये ट्रैप, न्यूटर एंड रिलीज, TNR इसको कहते हैं। इसमें आप स्ट्रे डॉग्स को कैच करते हैं, उनको फिक्स करते हैं सर्जरी करके, उनको वैक्सीनेशन करते हैं और उनको आप दोबारा उसी जगह पे छोड़ देते हैं। तो ये कम्युनिटी के लिए ख़तरनाक नहीं होते, और ये इससे डॉग की पॉपुलेशन और कैट्स की पॉपुलेशन को भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। हमें लाहौर एनिमल हॉस्पिटल में हम TNR के तहत ये प्रोसीजर कर रहे हैं डिस्काउंटेड रेट्स के ऊपर। तो आप लाहौर एनिमल हॉस्पिटल रब्ता करें और हमारे इस प्रोजेक्ट का हिस्सा बने। थैंक यू वेरी मच।